हाय दोस्तों, आपके अपने आकाश स्टीम सिस्टम में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज आपके सामने एक और वीडियो लेकर के मैं हाजिर हो चुका हूं। आप ये देख सकते हैं, एक मेरे पास 32 इंची का सोनी ब्राविया का सेट आया है रिपेयर के लिए। तो इसमें क्या दिक्कत है, चलिए इसको चेक करके आपको दिखाते हैं। तो वीडियो में बने रहें और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मैं आपको इसको चेक करके आपको दिखाता हूँ इसमें क्या दिक्कत है और इसकी फॉल्ट को दूर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बोर्ड में चेक करा देता हूँ, आपको पावर चेक करा देता हूँ। तो देखिए, आप मीटर पे ध्यान दीजिएगा। हमारी एसी की वोल्टेज जो है आपको पहले हम चेक करवा देंगे आपको। तो आप ये देख सकते हैं, हमारे पास वोल्टेज हमारा एसी वोल्टेज आ रहा है 250 के आसपास वोल्टेज हमारा आ रहा है। तो बिल्कुल ओके है। अब चलिए हम सेट को ऑन करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा आप, हमने सेट लगे इसको चालू कर दिया। इसमें लाइट आ चुकी है हमारी। अब स्टैंड बाई से ये रिलीज हो गई है हमारी, मगर आप देख सकते हैं यहाँ रिलीज होने के बाद भी इस पर डिस्प्ले पे कुछ भी नहीं आया है। तो कोई ग्राफिक वगैरह इसमें नहीं बन रहा है। तो इसमें क्या दिक्कत है, आइए चलिए इसको खोलते हैं और खोल के देखते हैं कि इसमें क्या दिक्कत है। तो वीडियो में आप बने रहिएगा। तो इसको खोलते हैं। ये देख सकते हैं सोनी का सेट है, लेकिन दोस्तों इसमें जो है यूनिवर्सल बोर्ड लगाया गया है। तो इसमें यूनिवर्सल बोर्ड पहले इसमें लगाया गया था, क्योंकि इसमें ओरिजिनल मदरबोर्ड नहीं लगा हुआ है। तब ये देख सकते हैं ये 3 स्टार का था, लेकिन इसमें यूनिवर्सल बोर्ड लगाया गया है। तो फिलहाल अभी ये ऑन नहीं हो रहा है, इसमें डिस्प्ले पे कुछ भी नहीं आ रहा है। तो आइए इसको खोलते हैं और खोल करके देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो वीडियो को प्रॉपर देखिएगा आप, ताकि आपको समझ में आए कि इसमें क्या दिक्कत है। तो चलिए इसको हम फटाफट से खोल लेते हैं। खोल करके इसको वोल्टेज वगैरह मेजर करते हैं और देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है, उस समस्या को दूर करेंगे। तो वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को प्रॉपर पूरा देखिए, ताकि आपको समझ में आए कि क्या इसमें किस तरीके से रिपेयरिंग करना होता है। तो ऐसी दिक्कतें अक्सर आ जाती है। तो ये इसको हम खोल लेते हैं फटाफट से। इसको खोल करके इसके बाद हम आपको चेक करके दिखाएंगे। तो वीडियो में बने रहिए, अब वीडियो को एंजॉय कीजिए। तो आप ये देख सकते हैं, हमने इसका कवर निकाल लिया है। तो इसमें कुछ इस तरीके से लगा हुआ है। आप देख सकते हैं ये बूफर लगा हुआ है, बूफर वाला सेट था। तो इसमें अलग से जो एक सप्लाई बोर्ड लगाया गया है, और ये है मदरबोर्ड। तो ये स्मार्ट मदरबोर्ड लगाया गया है, आप ये देख सकते हैं। तो इसका मदरबोर्ड चेंज किया हुआ है, ओरिजिनल इसमें नहीं लगा है। और यहाँ पे एक सप्लाई लगाई गई है, ये देखिए। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ से वोल्टेज मेजर करना सब शुरू करेंगे। तो चलिए हम मदरबोर्ड को रख देते हैं इसके पेपर के ऊपर में रख के। इसके बाद पहले वोल्टेज आपको चेक करा देंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको वोल्टेज यहाँ पे चेक करना होता है। यहाँ जो हमारा सप्लाई का वोल्टेज है, ये हम पहले चेक करेंगे कि हमारे बैकलाइट के लिए जो वोल्टेज आता है वो हमारा कितना बनता है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले चेक करना है। तो चलिए इसको मदरबोर्ड के जो आउटपुट हमारा निकल रहा है इन्वर्टर बोर्ड से बैकलाइट के लिए, तो यहाँ पे चेक करेंगे। तो मीटर पे आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हमारा कितना बूस्ट बन रहा है। यहाँ बूस्ट हमारा 75 वोल्ट से ऊपर होना चाहिए। आप ये देख सकते हैं 11 वोल्ट से शुरू हुआ है, और ये 17 वोल्ट 3 पॉइंट वोल्टेज हमारा बन के ये बूस्ट बनना बंद हो चुकी है। तो हमारा इन्वर्टर बोर्ड से जो ना वोल्टेज बहुत ही कम निकल रहा है। अब इसके बाद चलिए इसका बैकलाइट को चेक कर लेते हैं। बैकलाइट चेक करने के बाद क्लियर हो जाएगा कि इसमें क्या दिक्कत है। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिए, और वीडियो को चेकिंग वगैरह जो होता है वो आप प्रॉपर देखा कीजिए। तो आप ये देख सकते हैं मेरे पास ये एक टेस्टर है, आप देख सकते हैं ये बैकलाइट टेस्टर है। तो यहाँ पे बैकलाइट को हम चेक कर लेते हैं। तो बैकलाइट पे हमारा जो है ना 36 वोल्ट से ऊपर होने चाहिए, 40 के आसपास में वोल्टेज हमारा होना चाहिए। कि अगर हमारा बैकलाइट सही होगा तो हमारा 36 वोल्ट से 40 वोल्ट के आसपास में ये हमारा लेगा ये। तो देखते हैं इसमें कितना वोल्टेज आता है, हम इसको चेक करते हैं। तो मीटर पे आप ध्यान दीजिएगा,
तो ये देख सकते हैं हमारा 43 वोल्ट के आसपास में हमारा ये ले रहा है, यानी बैकलाइट हमारा ऑन हो चुका है। हमारा बैकलाइट बिल्कुल ठीक है, ध्यान दीजिए आप। तो यहाँ पे हमारा बैकलाइट बिल्कुल ओके है। तो हमारा इन्वर्टर बोर्ड में दिक्कत है, तो इन्वर्टर बोर्ड को हम चेंज करेंगे। तो किस तरीके से चेंज करना होता है इस चीज़ को आपको प्रॉपर देखना है, वीडियो में बने रहिए और देखिए किस तरीके से इसका कनेक्शन होता है। तो चलिए इसका हम इन्वर्टर बोर्ड निकाल लेते हैं। आप ये देखिए इसमें इन्वर्टर बोर्ड लगा हुआ है, सप्लाई और इन्वर्टर बोर्ड दोनों एक में ही इनबिल्ड किया गया है। तो हम नया भी में इसको लगाएंगे, इसको चेंज करेंगे यहाँ पे। तो हमने पुराना खोल लिया। आप ये देख सकते हैं मेरे हाथ में 2 इन्वर्टर बोर्ड है। ये वाइट वाला जो है नया है और ये ब्लैक वाला जो है ये पहले इसमें लगा हुआ था, तो ये काम नहीं कर रहा है। तो आइए इसको कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन करके इसके बाद हम चेक करके देखेंगे, क्योंकि अभी इन्वर्टर बोर्ड में हमारा वोल्टेज सप्लाई बन नहीं रहा है। तो ये नया वाला हम देखिए इसको कनेक्शन कर लेते हैं। तो आपको ध्यान से कनेक्शन करना है। अब बच्चे इस काम को बिल्कुल ना करें, वीडियो देख करके नकल करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। बच्चे अगर वीडियो देख रहे हैं तो एंजॉय करें केवल, इसको नकल करने की कोशिश ना करें। तो हमने इन्वर्टर बोर्ड को आप लगा दिया, कनेक्शन कर दिया। आप देख सकते हैं नीचे हमने डबल टेप लगाया। डबल टेप की मदद से हम नीचे इसमें चिपका देंगे ताकि ये इधर उधर नहीं होगा, ये एक जगह ये फिक्स हो जाएगा। तो आपको इसी तरीके से फिक्स कर देना है। तो फ़िलहाल इसको लगा करके हम वैसे ही चेक करके देखेंगे कि हमारा सेट ऑन होता है या नहीं, हमारी समस्या जो थी वो दूर हुई कि नहीं हुई। तो चलिए इसको ऑन करते हैं। ये प्लग को लगा करके इसके बाद हम ऑन कर लेते हैं और देखते हैं। तो ऑन कर दिया। अब देख सकते हैं इंडिकेटर हमारा आ चुका है और सेट हमारा जो है ये स्टैंड बाई से रिलीज हो चुका है। अब चलिए हम डिस्प्ले पे आपको दिखाते हैं। तो यहाँ हमारी डिस्प्ले आ चुकी है, टीवी हमारा स्टार्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों रिपेयर किया जाता है। तो आपने देखा किस तरीके से हमने इसका जो फॉल्ट था उसको फाइंड आउट किया है। तो आप इसी तरीके से आप अपना सेट को रिपेयर कर सकते हैं और काफ़ी पैसे बचा सकते हैं। तो हमारा सेट ये ओके हो चुका है। अब चलिए इसका हम कवर इसको फटाफट से लगा लेते हैं, इसके बाद फाइनल चेक करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई होगी तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक प्यारा सा लाइक करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है, ताकि हम आपके लिए इसी तरीके का यूनिक वीडियो लेकर के आते रहें। और दोस्तों अगर हमारे वीडियो में कुछ कमी आपको नज़र आती है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम कोशिश करेंगे कि अपनी कमियों को दूर करें और आपको अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मैं लेकर के आपके सामने हाजिर होता रहूं। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं। ऑन करके देख लेते हैं कि क्या पोजीशन है हमारे सेट की। तो इसको प्लग लगा देते हैं। प्लग लगा करके इसके बाद इसको ऑन कर देते हैं। अब देख सकते हैं इंडिकेटर हमारा आ चुका है। अभी हमारे टीवी पे देख सकते हैं स्मार्ट टीवी लिख करके आ चुका है। और ये आप पुराना देख सकते हैं, ये इन्वर्टर बोर्ड जो है ये पुराना वाला निकाल दिया गया है, नया हमने इसमें इंस्टॉल कर दिया है। तो आपको इसी तरीके से इंस्टॉल कर देना है। और जो भी दिक्कत आपको है आप मुझे शेयर कर सकते हैं। अगर कुछ आप जानकारी आपको चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे दोस्तों। तो आज की छोटी सी वीडियो है। तो दोस्तों आप यहाँ तक आ चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अब चलिए आप देख सकते हैं इसको, चलिए हम इसको रिमोट से चेक करके आपको दिखा देते हैं। इसका साउंड वगैरह सब हमारा प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तब देख सकते हैं हमारे सब रिमोट भी हमारा काम कर रहा है। तो आज की वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं दोस्तों। हम फिर किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और बाय बाय दोस्तों।